कौन सकाळୁ उठिले गଳାरे कष्ट हेउची तंटी बसी जाउची एवं काश बंद हेउनी तेबे राति रे सोइबा पूर्वरु आजिर एही रेमेडी निहाती ट्राई करंतु। प्रथमे 1 चामच महु नियंतु एबे सेतिरे चिमुटाए हळदी गुंड मिसांतु। शेषरे आपण सेतिरे 1 चामच अदा रस मिसांतु। एबे एहाको भलो भाबे मिक्स करी राति रे सोइबा पूर्वरु सेवन करंतु। एहार सेवन करी देखंतु देखिबे गळा सुध हेबो, इरिटेशन कम हेबो एवं राति रे काश कंट्रोल होई जिवो। कंप्लीट 7 डे कोल्ड कफ रिसेट प्लान लॉन्ग वीडियो रे एक्सप्लेन करिछि। तळे देखा जाउतवा लॉन्ग वीडियो पर क्लिक करी आपण से वीडियोटी को देखि परिबे एवं ठंडा काश भली समस्या को घरे बसी नेचुरल उपाय रे ठीक करि परिबे।